चिकन खाने का बहुत दिल था, लेकिन डॉक्टर ने मना कर दिया, इस वजह से खा नहीं पा रहे। और इस वजह से बिना मतलब मसालेदार का ये ऑयल रखिए और है ना प्याज रखिए और शिमला मिर्च और मिर्ची और है ना उसे अच्छी तरह से मिक्स करिए। फिर टमाटर रखिए, फिर गोल मिर्च और है ना सिर्फ नमक और कुछ भी नहीं। और इसे है ना अच्छी तरह से है ना भुनने के बाद दिए। उसके बाद लगता ही नहीं है कि वो बिना मसाले का है। ओ माय गॉड, सो यम्मी और सो टेस्टी। और उसके गोश्त इतने अच्छे गल गए थे ना, मज़ा ही आ गया आज तो खा करके। उफ, डॉक्टर का भी बात रख लिए।